सो हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग्स। न्यू भाई मतलब बोले कम धमाल की ब्लॉग हो रहे तो फिर से चुका आपका स्वागत नहीं करोगे आप हमारा। सो हाय यूट्यूब फैमिली, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग वीडियो। तो कैसे हो गाइस आप सब? अभी बज चुके हैं सुबह के 8। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। और मैं फ्रेश हो चुका हूँ और शुरू कर चुके हैं न्यू ब्लॉग वीडियो। तो हर कुछ दिन पहले एग्जाम वगैरह था तो उसमें हम फंसे हुए, तो आपको कंटिन्यू ब्लॉग आएगा तो आप प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो का लाइक कीजिए यार। क्या सिर्फ यार लाइक कर दो। जो मेरा 4 चैनल डेड हो चुका, मतलब आप लोग समझ सकते हो बहुत ज़्यादा सब्सक्राइब बट मोनेटाइज नहीं था, वो डेड हो चुका है। फिर से हम न्यू चैनल ज्वाइन किए तो आप लोग प्लीज़ वीडियो पे लाइक कीजिएगा। आप लोग को इस ब्लॉग के अंदर बहुत सी चीज़ें अमेजिंग दिखाऊंगा, तो बैठे क्यों भाई, चलिए कुछ आप लोग को अमेजिंग दिखाते हैं। हम खाना खा के अभी रेडी हो रहा है तो आप लोग को दिखा दें इस ब्लॉग में, बने रहिए एंड तक। तो अपने गांव का एक सिनेमैटिक शॉट लेना है तो इसके लिए मुझे जाना पड़ेगा उसके ऊपर। तो आप लोग को दिखाते हैं कैसे जाते हैं, फिर वो शॉट देखिएगा तो आप लोग एकदम कूल होने वाला है गाइस। तो अभी हम छत में हैं तो आप लोग प्लीज़ वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। साला तो आप लोग को हम दिखाते हैं वो शॉट, हम जाते हैं इसके ऊपर तो वहीं से एक अच्छा शॉट मिल सकता है। तो आप लोगों को दिखा रहे हैं गाइस कैसे चढ़ते हैं, फिर क्या क्या होता है, फिर मुझे फ़ोन लेने नीचे आने पड़ेगा, फिर जाएंगे ऊपर। तो ये सब थोड़ा क्रेजी होने वाला है। तो चलिए दिखाते हैं आप लोग से ज़्यादा ना बात करके। चलो चलो। देख सकते हो आप लोग, हम अभी ऊपर आ चुके हैं तो जैसे हम शॉट लेने वाले हैं। तो चलिए ज़्यादा बात ना बोलकर आप लोग को ये शॉट है। तो सो गाइस देख सकते हो ये हमारा छत है। तो अभी हम यहीं पे बैठ के वीडियो शूट वगैरह कर रहे थे, तो चलिए आपको आगे लेकर चलते हैं। सो गाइस ओके शॉट, तो अभी हम अपने रूम में आ चुके हैं। तो चलिए यहीं से कहीं जाने का प्लान करें। साथ जा रहा हूँ अपने गाँव के मंदिर है जहाँ vandevi दुर्गा के नाम से ज़्यादा ज़्यादा। चलिए तो हम इसे का तो रिव्यू करेंगे। पीछे मत ध्यान दीजिए क्योंकि अभी एग्ज़ाम वगैरह था और 2 दिन पहले 25 मार्च को होली था, तो अभी इतना ज़्यादा कंपटीशन काम वगैरह रहता है तो टाइम नहीं मिला रूम साफ़ करने का। तो मतलब यहाँ का हालत बहुत ज़्यादा बिगड़ा हुआ है तो ज़्यादा तो हम दिखा नहीं सकते। तो चलिए आज आप लोग को हम अपने गांव के मंदिर vandevi दुर्गा हाँ क्या दिस इज़ द रिस्पेक्ट। तो चलिए आप लोग को वहाँ रिव्यू करते हैं। तो अभी अब जाने वाले हैं तो आप लोग भी साथ चलिए और वीडियो में हो। अभी तक लाइक नहीं किया गया तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अपने भाई के चैनल को प्लीज़ से प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए आप लोग से मिलते हैं। देख सकते हो ये है द्वार, तो हम यहीं से जाने वाले हैं। तो चलिए आप लोग को आगे लेके चलते हैं।
तो अभी घर पे आ चुके हैं। तो आप लोग प्लीज़ कमेंट में बताइएगा कि ये वीडियो कैसा लगा। तो सो आई होप ऐसा आप लोग को अच्छा ही लगा होगा। इस ब्लॉग वीडियो को भी एडिट करना है तो एंड करते हैं इस ब्लॉग को। तो मिलते हैं किसी न्यू वीडियोस नए कंटेंट के साथ। लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। इंटरेस्टिंग ब्लॉग के साथ आपका भाई फिर मिलेगा। तब तक के लिए बाय लिसनिंग वेटिंग द माय न्यू ब्लॉग वीडियो। को शेट ठोक दीजिए महाकाल का शेट ठोक लीजिए। 5,000 लौटे दिख जाना चाहिए। ये 4,000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ।